हाय वीवर्स। क्या आपको बलगमी खांसी रहती है, गले में खराश होती है, फेफड़ों की बंदिश की वजह से कुछ दमा की कैफियत होती है? आप हेड्रोलिन सिरप का इस्तेमाल करें। ये खांसी को बेहतर बनाता है, फेफड़ों की एलर्जी को ख़त्म करता है। इसकी मिकदार खुराक 2 साल या बड़े बच्चों के लिए आधे से 1 चमचा 3 बार इस्तेमाल करें। बड़ों के लिए मिकदार खुराक 2 चाय के चम्मच दिन में 3 बार यूज़ करें। दवाई हमेशा डॉक्टर की प्रेस्क्राइब से यूज़ करें। शुक्रिया।